चलो मेरे भिखारियों, मैं ये सोने की माला को इन नकली चिकन में छिपा रहा हूँ। देखते हैं कौन इसे ढूंढ पाता है। चलो तो बताओ, सबसे पहले कौन आएगा? सबसे पहले मैं आऊंगी। सबसे पहले हमारी मियाँ खलीफा आएगी। मैं तो इस वाले चिकन को लूंगी और आज करोड़पति बन जाऊंगी। अरे इसमें तो पर्ची निकली है और इसमें लिखा है कि मुझे एक सुंदर सा रशियन बॉयफ्रेंड दिया जाएगा। ये लो पेश है आपकी किस्मत में एक सुंदर सा रशियन बॉयफ्रेंड। और जाओ इसके साथ बाजरे के खेत में 61-62 करो। अरे साला, मेरे में भी पर्ची निकली है और इसमें लिखा है कि माँ की कसम लाइक सब्सक्राइब जरूर करो। आखिर मैं भी तो देखूं मुझे क्या मिलता है। अरे साला, इसमें तो एक लकड़ी का टुकड़ा निकला है। हे भगवान, मुझे भी कुछ अच्छा सा गिफ्ट दे दो। पूरी मेरी मैया, इसमें तो सोने की चैन निकली है।